सीरियसली कसम वाली बात मैं आपको बताऊं, मुझे पता चला कल रात ये लोग बर्गर खाते रहे हैं, कल रात ये लोग पिज्जे खाते रहे हैं। इन्होंने क्रिकेट छुड़ाओ तो दंगल लड़वाओ, इनसे कहो दंगल लड़े, मतलब कोई फिटनेस कोई कुछ नहीं। यहाँ पे हम लोग इनसे इतनी उम्मीदें बना के बैठे हैं, तो इन्होंने बर्गर खवाओ, इन्होंने लैके चलो लाहौर उत्थे पराठे खवाओ, कढ़ाइयां खवाओ, इन्हों के टेढ़े टेढ़े वड्डे कराओ। ये क्या हो रहा है इधर? हम इतना टाइम पैसा सब कुछ लगा के आते हैं, कोई फिटनेस का ख्याल नहीं यार। भाई जज्बा सिंसियरिटी होती है ना जब, तो आपको पता होता है मैंने कितना खाना है, कितनी कैलोरीज अंदर लेके जानी, कितनी मैंने ट्रेनिंग करनी है। आप रात को आइसक्रीम खा रहे हो, मजाक हो रहा है। ਇਹਨਾਂ ਸਰ ਹੀਕੋ आइसक्रीम दे दफ्तर जॉब लवा के दियो। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੋਲਸ ਵਾਲੀਆਂ ਨਾ ਸਾਈਕਲਾਂ ਲੈ ਦਿਓ। शीरशाह भी सुना पीते रहे। शीरशाह गुलाब जामुन, देखिए करते हैं मोहब्बत, इनसे सपोर्ट करेंगे, लेकिन मोहब्बत टू वे होती है सर, मोहब्बत दो जगह से चलती है, ऐसे मोहब्बत नहीं चलती। 119 तक एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी। 119 पे इतनी अच्छी पार्टनरशिप चल रही। ओ भाई मारो मुझे, मारो मुझे, मारो नहीं, ये मजाक